हाय फ्रेंड्स, दिस इज़ रचना राजस्थानी हियर और मैं अपनी नई कविता के साथ हाजिर हूँ आप सबके सामने। और सबसे पहले तो मैं जी टॉक्स की पूरी टीम का बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी, जो इस लॉकडाउन की मुश्किल घड़ी में भी उन्होंने इतनी अच्छी कोशिश की है और हमें आप सब दर्शकों से जुड़ने का मौका दिया है। और साथ ही साथ मैं सभी दर्शकों की अच्छी सेहत के लिए उन्हें शुभकामनाएँ देती हूँ। और आज मैं आपको कुछ इश्क पे सुनाने जा रही हूँ और मेरी कविता का शीर्षक है बुरा न मानो तो एक बात कहूँ। बुरा न मानो तो एक बात कहूँ, बुरा न मानो तो एक बात कहूँ, क्या तुमसे मैं अपने जज्बात कहूँ, कि अच्छा नहीं लगता मुझे यूँ बात बात पे तुम्हारा शक करना। अच्छा नहीं लगता मुझे यूँ बात बात पे तुम्हारा शक करना, अच्छा नहीं लगता मुझे यूँ छोटी छोटी बात पे तुम्हारा कसम देना। मैं तो हर तरह से तुम्हारी हूँ, मैं तो हर तरह से तुम्हारी हूँ, जिस दिन से तुम पे ये दिल हारी हूँ। कोई चाह के भी पास आ नहीं सकता, इन पलकों में अब समा नहीं सकता, इस कदर तुझे आँखों में उतारी हूँ, जिस दिन से तुम पे ये दिल हारी हूँ। मैं तो हर तरह से तुम्हारी हूँ, मैं तो हर तरह से तुम्हारी हूँ, जिस दिन से तुम पे ये दिल हारी हूँ। कोई चाह के भी पास आ नहीं सकता, इन पलकों में अब समा नहीं सकता, इस कदर तुझे आँखों में उतारी हूँ, जिस दिन से तुम पे ये दिल हारी हूँ। दीवानों की तरह मरती हूँ तुम पे, दीवानों की तरह मरती हूँ तुम पे, अब तुमसे क्या मैं अपने हालात कहूँ, बुरा न मानो तो एक बात कहूँ, क्या तुमसे अपने जज्बात कहूँ, कि अच्छा तो ये भी नहीं लगता मुझे मेरे सिवा देखे किसी और की नज़रें तुझे, कि अच्छा तो ये भी नहीं लगता मुझे मेरे सिवा देखे किसी और की नज़रें तुझे, तेरा नाम मेरी हर सांस में रहता है, तेरा नाम मेरी हर सांस में रहता है, कि दुखता है दिल जब कोई और तुझे छूता है, तेरे हाथ से मिलके ही होता मेरी लकीरों का चांद पूरा है, तेरे हाथ से मिलके ही होता मेरी लकीरों का चांद पूरा है, तुझ बिन ये ज़िंदगी क्या है, बिन साथी एक सफ़र अधूरा है। दूर तक जाती है नज़रें, दूर तक जाती है नज़रें, नज़र कुछ आता नहीं, एक तेरे सिवा इन आँखों को चेहरा कोई भाता नहीं। दीवानगी इस कदर छाई है मुझ पे, दीवानगी इस कदर छाई है मुझ पे, कि तू दिन को अगर रात कहे तो मैं भी रात कहूँ, बुरा न मानो तो एक बात कहूँ, क्या तुमसे मैं अपने जज्बात कहूँ, बुरा न मानो तो एक बात कहूँ।